कुत्ता रहते थे। मुर्गा हमेशा सुबह सुबह अपनी तेज आवाज में बांग देता और पूरे गांव को जगाता। कुत्ता, जो बहुत बहादुर था, मुर्गे के बांग देने से परेशान हो गया था। उसे लगता था कि मुर्गा हर रोज बिना किसी कारण के शोर मचाता है। एक दिन कुत्ता मुर्गे के पास गया और बोला, तुम्हें क्या हो गया है? रोज सुबह सुबह बिना वजह शोर मचाते हो। क्या तुम्हें लगता है कि तुम्हारी बांग सुनकर सब लोग खुश होते हैं? मुर्गा थोड़ा चिढ़ते हुए बोला, तुम मुझे सिखा रहे हो? मैं अपना काम करता हूँ और तुम अपना। मुझे किसी की चिंता नहीं है।